एक प्यारी सी सफेद बिल्ली थी। नाम था मिस्टी। वो अपने पति टॉमी, एक काला मोटा बिल्ला, से बहुत प्यार करती थी। रोज खाना बनाती, उसके लिए दूध लाती। लेकिन टॉमी हर रात देर से आता, कहता दोस्तों के साथ था। एक दिन मिस्टी ने उसका पीछा किया और देखा वो दूसरी बिल्ली के साथ रोमांटिक डेट पर था। मिस्टी का दिल टूट गया। वो चुपचाप घर लौटी, टॉमी के लिए दरवाजा बंद कर दिया, हमेशा के लिए। अब मिस्टी खुश है, अकेली लेकिन आजाद। सबक: प्यार में आंख बंद न करो, भरोसा हो पर अंधा नहीं।